अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मिस्टर निज़ाम ऑल पेट चैनल। मैं आपका दोस्त मोहम्मद निज़ामुद्दीन जुनैद। सबसे पहले वीडियो से पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, जो नए नए सुन रहे हैं मुझे, कल इंशाल्लाह ताला कल एक गोट शो रहेगा बरोज़ इतवार, यानी कि 22 तारीख आएगी। 30,000 सब्सक्राइबर हमारे ज़ुबैर भाई के हैं, हैदराबाद गोट चैनल वालों के। तो उसी सिलसिले में एक शो रहेगा जिसमें आप अपने जानवर ला सकेंगे, कोई सी भी ब्रीड जो खूबसूरत है, जैसा आगरा है, बेंटम है और जिंक है, मल्टीपल जो फैंसी ब्रीड्स है वो लोग को ला सकते हैं। और ख़ुसूसन हैदराबादी जो लॉन्ग ईयर गोट्स कहलाते हैं, बड़े कान के बकरियां, उनका भी रहेगा शो। तो सुबह 11-12 बजे से आपको एंट्री देनी पड़ेगी जानवरों की। जो भी अपना जानवर ला रहे हैं, शो करना चाह रहे हैं, तो उसकी एंट्री फ़ीस 200 रुपये रहेगी। और हर जानवर को इंशाल्लाह एक ट्रॉफ़ी, एक मेडल रहेगा, यानी कि एक अपीयरेंस के लिए रहेगा। ये एक शो है, तो आप अपने जानवर को उतारिए, जो भी आपके पास अच्छे हैं। तो अच्छा शो रहेगा इंशाल्लाह। इसमें मशहूर और मारूफ एंकर अशरफ जीशान की भी आवाज़ सुनने में मिलेगी आपको, और तमाम बड़े बड़े शौकीन भी मौजूद रहेंगे वहाँ। तो आप लोग वक्त निकालिए, जो जानवरों से मोहब्बत करते हैं वो थोड़ा वक्त निकाल के आइए। इंशाल्लाह मल्टीपल ब्रीड में आपको जानवर दिखेंगे, ताल्लुकात बढ़ेंगे। तो इंशाल्लाह कल मैं एड्रेस दे दूँ, ये कमाटीपुरा पे आएगा। कमाटीपुरा पीएस के बिल्कुल अपोजिट में नीचे आपको एक खाकी शाह बाबा की दरगाह मशहूर है, उसके बगल का ही ग्राउंड है बिल्कुल। तो कमाटीपुरा पीएस किसी से भी पूछेंगे आप तो आपको पता चल जाएगा। बस उस्मान बाग आएगा एरिया वो, और खाकी शाह बाबा की दरगाह काफ़ी फेमस है, तो उसका ने बिल्कुल नज़दीक रहेगा। तो चलिए अब चैनल के ज़रिए वीडियो की बात करते हैं। तो देखिए, मेरे प्लेटफॉर्म पे एक नर बच्चा है जो आगरा में आएगा और दूध के दांत पे है, और जो क्वालिटी होनी चाहिए बराबर है। आप स्ट्रक्चर देखिए, पॉइंट्स वगैरह देखिए, बहुत प्यारे हैं, पॉइंट्स बहुत प्यारे हैं और दूध के दांत पे है बिल्कुल। तो यहाँ से बहुत अच्छा और घट होगा ये। और सिंग वगैरह देखिए जो आ रहे हैं, हथियार बहुत घट आ रहे हैं। तो क्वालिटी में रहेगा, आगे के लिए जो कोई ब्रीडर ढूंढ रहे हैं उनके लिए बेहतर रहेगा। तो ये 8,500 रुपये में देना है। जिसको भी चाहिए जल्द से जल्द हासिल करिए। और ये सेट जानवर है, आपको मैं बार बार कहता हूँ, सेट जानवर की वैल्यूशन अलग होती है। ये यहीं पर सेट हुआ सो है, ये राजस्थानी ब्रीड है। वहाँ से अगर आप डायरेक्ट मंगाते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं यहाँ सेट होने के लिए, लेकिन ये सेट है तो आप इस तरह के जानवर पे वेट कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत है, 8,500 रुपीज़। जिसको भी देखना है मेरे प्लेटफॉर्म पर आकर देख ले ले। मेरे प्लेटफॉर्म का एड्रेस आएगा हैदराबाद ओल्ड सिटी, इंडियन बॉडी से ऊपर आएंगे आप, वट्टापल्ली रोड पर प्रिंस होटल है, बाजू मेट्रो बेकरी जिम रहेगा। तो होटल के ऊपर ही मेरा सेटअप है। तो 8,500 रुपीज़, बहुत ज़बरदस्त चीज़।